क्या आप भी एक अच्छा फ्रिज लेना चाहते हैं? तो ये 5 ब्रांड आपके लिए सबसे ज्यादा बेस्ट रहेगा। एलजी, सैमसंग, वर्लपूल, हायर और गोदरेज। लेकिन मेरा सजेशन रहेगा सिर्फ ब्रांड देखकर कोई भी फ्रिज मत खरीदिए। कंप्रेसर वारंटी, सर्विस नेटवर्क, स्टोरेज कैपेसिटी और इलेक्ट्रिसिटी कंजम्पशन भी जरूर चेक कीजिए, क्योंकि अगर आप सही मॉडल चुनेंगे तो फ्रिज कई सालों तक बढ़िया चलेगा। और अगर आपको किसी स्पेसिफिक मॉडल के रिव्यू चाहिए तो कमेंट करके जरूर बताएं। यहाँ मैंने कुछ बेस्ट मॉडल सेलेक्ट कर टैग कर दिया है, आप चाहो तो वहां से भी परचेस कर सकते हो।